दोस्तों ये पुलिस वाली यहाँ खाना खाने आई होती है कि तभी पीछे ड्रम में छुपा हुआ ये लड़का चुपके से उस लड़की का पैसों से भरा बैग चुरा लेता है कि तभी लड़की को उसके बॉस का फोन आता है और लड़की बोलती है हाँ सर, बैग मेरे पास ही है। और जैसे ही देखती है तो उसे बैग नहीं दिखता है और कहती है मेरा पैसों से भरा बैग कहाँ गया। और दुकानदार से बोलती है सच सच बता दे मेरा बैग कहाँ गया, वरना जेल में डाल दूंगी। कि लड़का कहता है मैडम मैं तो आपको खाना दे रहा था, मुझे नहीं पता। कि तभी वहाँ एक लड़का आता है और आगे इसके साथ जो हुआ उसे देखने से पहले केवल महादेव के सच्चे भक्त ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और लड़का उस ड्रम में छुपे लड़के को बाहर निकाल देता है और कहता है ये दोनों मिले हैं और लड़की दोनों को जेल में डाल देती है।